हेलो गाइस, आज हमारा गाड़ी का सील कट चुका है, सिलेंडर लीकेज हो चुका है। तो ये देखिए, अभी जो इंजीनियर लोग हैं वो आ चुका है। सिलेंडर को खोल के सील देखिए निकल रहा है। भाई सब क्या करो, कट गया। नया लगाया था उसके बाद भी कट गया। ये क्या गलती है आप लोग बताइए। अब पूरा वीडियो देखिए। इसमें पूरा वीडियो नहीं है, थोड़ा वीडियो है। पूरा वीडियो मेरा यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा, पूरा आ जाएगा। वो वीडियो देख लेना, तुम लोगों का काम पे आ जाएगा। भाई देखिए, सील अभी लगा हो चुका है। अभी सेट कर देंगे सिलेंडर पर, काम ख़त्म। पूरा वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को।